आज का प्रश्न है सामान्य चिकित्सा। आज का जो विषय है वो है सामान्य चिकित्सा। क्वेश्चन है खांसी क्या है? खांसी का पर्यायवाची शब्द पर्यायवाची शब्द प्यास खाएंगे खांसी अंग्रेजी में कफ। खांसी रोग का परिचय, कारण व लक्षण। आंसर है श्वसन तंत्र के रोगों में श्वसन तंत्र के रोगों में ये सर्वाधिक पाए जाने वाला लक्षण है। श्वसन संस्थान में श्वसन संस्थान में क्षोभ इरिटेशन होने पर अथवा में से कोई रोग होने से होती है। कोई रोग होने से
होती है। नोट, ध्यान रहे कि यह स्वयं में कोई रोग नहीं है, कोई रोग नहीं है, बल्कि होने वाले रोगों में से यह मात्र एक लक्षण है। हेकड़ों में होने वाले रोगों में से ये लक्षण प्रमुख है। खांसी होने के कारण निम्नलिखित है। गले में वायरस मौसम में बदलाव, क्षय रोग, दमा, निमोनिया, श्वसन संस्थान में किसी बाहरी वस्तु की उपस्थिति, धूल, मिट्टी,
शोथ, शोथ, tonsillitis, itis, sesame scar, sesame शोथ, bronchitis, bronchitis, शोथ, क्वेश्चन आता है खांसी मुख्यतः दो प्रकार की होती है। पहला है सूखी खांसी, सूखी खांसी दूसरा तर खांसी, तर खांसी, बलगम वाली खांसी, बलगम वाली खांसी। पहले लिखो सूखी खांसी, पहला है सूखी खांसी। सूखी खांसी में इस खांसी में बलगम इस खांसी में बलगम नहीं निकलता है तथा बार बार थोड़े देर में खांसी आती है। खांसी आती है। इस खांसी में रोगी को छाती में और
गले में दर्द रहता है। दूसरा नंबर है बलगम वाली खांसी। बलगम वाली खांसी, इसमें रोगी को खांसी आने पर रोगी को खांसी आने पर साथ में बलगम निकलता है। साथ में बलगम निकलता है। जैसे ब्रोंकिटिस में इसमें रोगी को छाती में दर्द नहीं होता है, किंतु सिर भारी रहता है। किंतु सिर भारी रहता है। बलगम निकलने से रोगी को आराम मिलता है। खांसी के लक्षण, वो है खांसी के लक्षण। सूखी खांसी, इस प्रकार की खांसी में कफ का प्रेषक न होना, कफ का प्रेषक न होना, बार बार सूखी खांसी होना, बार बार सूखी खांसी होना,
बार बार सूखी खांसी होना, छाती में दर्द, छाती में दर्द, शंख उदर पास में सूर, सिर दर्द, सिर दर्द अथवा वक्ष में घुटन अथवा वक्ष में घुटन, प्यास की अधिकता, प्यास की अधिकता, मुख में कड़वापन, मुख में कड़वापन, के लक्षण दूसरा है बलगम वाली खांसी। इस प्रकार की खांसी में बार बार खांसी आना, बार बार खांसी आना, बहुत सा गाढ़ा, बहुत सा गाढ़ा कफ आना, गाढ़ा कफ आना, मुख का कफ से लिहाजा, मुख से कफ का लबार छोड़ना, भूख न लगना, भूख न लगना, सिर भारीपन, सिर में भारीपन, इत्यादि लक्षण।